इस कफ से बचने के लिए नेचुरल सॉल्यूशन। इस रेमेडी बनाने के लिए हमको चाहिए एक फुल ऑरेंज को इस तरीक़ा से काट कर ले। इसके सेंटर में हल्का सा एक होल बनाना है। इसके अंदर का थोड़ा सा पल्प निकाल ले। इसके अंदर डालना है थोड़ा सा नमक, हल्दी, काली मिर्च और छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा। कवर करके इस ऑरेंज को हम रखेंगे गैस पे। लो फ्लेम में इसे कुक करना जब तक इसका जूस बॉईल होने लगे। गैस से निकाल के इसे ठंडा कर लीजिए। इसके बाद इसमें 1 स्पून हनी मिला के आपका कफ सिरप तैयार है। आपका घर का बना ऑरेंज कफ सिरप तैयार है। इसे दिन में 2 बार बच्चा को दीजिए। बच्चा लोग मांग के खाएगा।